दोस्तों, ये परिंदा हाथियों की लश्कर को भी मार सकता है। जी हाँ, उसका नाम है अबाबील, जिन्होंने आबराहा के लश्कर को तबाह किया था। तो आज इसी परिंदे के बारे में कुछ फैक्ट्स बताते हैं। नंबर 1, अबाबील लगातार 14,000 किलोमीटर तक उड़ सकता है। नंबर 2, अबाबेल तो देखने में छोटे नजर आते हैं, लेकिन दोस्तों अबाबील 10 महीने तक जमीन को टच किए बगैर उड़ सकता है। नंबर 3, अबाबील दुनिया का वाहिद ऐसा परिंदा है जो कि हवा में सो सकता है। नंबर 4, अबाबील 65 किलोमीटर के पर आवर्स के स्पीड से तेज उड़ सकता है। नंबर 5, अबाबील हवा में ही अपना खाना खा सकता है। तो कमेंट में एक बार सुभान अल्लाह जरूर लिखें।